नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मैं बोलूँगा यार। हाँ तो तू बोल ले। नमस्कार दोस्तों, हमारा नाम है राजेंद्र सिंह अरोड़ा और TNT हिंदी लेग में आप सबका स्वागत है। और स्वागत है योर क्वेश्चन माय आंसर एपिसोड में। तो सबसे पहले आप सभी को क्षमा चाहता हूँ कि काफ़ी टाइम से मैं जो है बीमार चल रहा था दिवाली के टाइम से, और उसके वजह से मैं भी दिवाली जो है पूरी तरह से एंजॉय नहीं कर सका, क्योंकि अचानक ठंड बढ़ गई और ठंड के वजह से मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो चुका था। तो खैर छोड़िए इस चीज़ को, बीमार तो लगे रहते हैं क्योंकि यही कुदरत का नियम है। तो उम्मीद है आप सब लोगों ने दिवाली अच्छे से एंजॉय की होगी और उम्मीद है आप सब लोगों ने बहुत बढ़िया से दिवाली मनाई होंगी, क्योंकि इस बार तो फटाके नहीं फूटे और पता नहीं कहाँ नहीं फूटे। हमारे राजस्थान में तो फूटे ही नहीं फटाके, क्योंकि यहाँ पे बैन हो चुके थे। तो मिठाई खा के एंजॉय किया और बिस्तर में रह के भी एंजॉय किया बस। तो खैर चलिए फटाफट लेते हैं आपके सबके जो भी सवाल है जिनके जवाब देंगे हम। और सवाल पड़ेगा ये भाई साहब, पढ़ो भाई साहब। तो आज का हमारा पहला सवाल जो हमसे पूछा है गणेश रंगोले, प्रेस्टीज 2.0 V2 ये मॉडल में E7 प्रॉब्लम आता है, क्या करें बताओ। देखिए E7 जो एरर होता है वो इंटरनल टेम्परेचर सेंसर की वजह से होता है। अगर वो ख़राब हो जाता है तो भी ये E7 एरर आता है। और कई बार वोल्टेज ड्रॉप हो जाती है कुछ कंपोनेंट की वजह से, चाहे वो रेजिस्टेंस हो, चाहे कैपेसिटर हो, चाहे वो आपके ट्रांजिस्टर लगे हुए हो, उनके वजह से भी ये E7 आता है। तो कारण यही होता है कि अगर वोल्टेज ड्रॉप हो जाती या सेंसर आपके बर्तन को सेंस नहीं कर पाता या टेम्परेचर को सेंस नहीं कर पाता, उसके वजह से E7 एरर आता है प्रेस्टीज इंडक्शन में। तो E7 जरूरी नहीं है ये प्रेस्टीज में आए, काफ़ी सारे इंडक्शन है जिनकी लिस्ट आपको यहाँ नज़र आ रही होगी, इनमें भी E7 एरर इसी की वजह से आता है। तो उम्मीद है गणेश जी आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो भाई नेक्स्ट। तो दूसरा सवाल पूछा है नवीन किशोर, बहुत सुंदर जानकारी दी आपने, धन्यवाद। अरे क्या बात है नवीन जी। तो नव किशोर जी बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों के प्यार के वजह से ही मैं यहाँ आता हूँ और आप लोगों के प्यार के वजह से ही मैं यहाँ पे टिका हुआ हूँ। क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग एक इस तरह के बंधन में बंध चुके हैं जहाँ पे मैं आपके पास आए बगैर नहीं रह जाता, और हो सकता है कि आप लोगों को भी वीडियो देखे बगैर नहीं रह जा सकता, या आप लोग हमेशा मेरे वीडियो का इंतज़ार करते हैं। नव किशोर जी आपके अप्रिशिएट के लिए, आपके प्यार और आशीर्वाद के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दीपक जीवारी जी कहते हैं कि सर मेरे गीज़र में सप्लाई आ रही है पर हीट नहीं कर रहा है, एंड कुछ दिन पहले वाटर टैप में करंट आ रहा था, टेल मी समथिंग सर। दीपक तिवारी जी, जैसा कि आपने बताया कि कुछ दिन पहले आपके नल में करंट आ रहा था गीज़र की वजह से, तो हो सकता है कि उसमें एलिमेंट रॉड ख़राब हो चुका है। और ये मैं 100% कहता हूँ कि एलिमेंट रॉड ही ख़राब हुआ है। उसे आप निकालिए, उसे चेक कीजिए और हो सके तो उसकी सर्विसिंग करके नया एलिमेंट रॉड उसमें लगाइए, आपका काम हो जाएगा। साथ ही उसमें लगे हुए थर्मोस्टेट को भी जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि कई बार थर्मोस्टेट भी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन 100% यही कहता हूँ कि आपका एलिमेंट रॉड, हीटिंग रॉड जो है वो ख़राब हो चुका है, उसे चेंज कीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो उम्मीद है आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। हमारा चौथा सवाल हमसे पूछा है बलबीर सिंह जी ने, सर ओवन की प्लेट दोनों साइड घूम रही है और आवाज़ भी कर रही है। वैसे प्लेट तो दोनों साइड ही घूमती है, कभी इधर से कभी इधर से, कभी इधर से कभी इधर से। बलवीर वीर जी, आपकी जो माइक्रोवेव की प्लेट जो दोनों साइड घूम रही है वो तो दोनों साइड ही घूमती है, लेकिन यदि वो आवाज़ कर रही है तो आपकी मोटर जो है, प्लेट घुमाने वाली मोटर नीचे की तरफ लगी हुई होती है, वह ख़राब हो चुकी है, उसे चेंज कर दीजिए। आप उसे चेंज कर देंगे तो जो साउंड आ रहा है, जो आवाज़ आ रही है, वो ख़त्म हो जाएगी। देखिए इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था इसी तरह का, एक माइक्रोवेव में प्लेट की घूमते समय आवाज़ आती थी। तो उसका कारण था कि वो मोटर ख़राब हो चुकी थी, उसके वजह से उस मोटर में आवाज़ आती थी ज़ोर से, और वो कभी घूमती भी थी और कभी नहीं भी घूमती थी। तो उस कंडीशन में आपको जो है मोटर ही चेंज करनी पड़ेगी। मोटर आपकी जो है आपके लोकल मार्केट में मिल सकती है, आप जाके ट्राई कीजिए यदि आप खुद रिपेयर करते हैं तो, या फिर अपने लोकल मार्केट में जो भी इंडक्शन रिपेयर करते हैं उनके पास जाइए, वो आपकी समस्या का समाधान जरूर करेंगे। तो उम्मीद है बलवीर जी आपको समझ में आ गया होगा और आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। थैंक यू भाई। आज के 4 ही सवाल थे, जिसमें से एक तो अप्रिशिएट कर रहे थे और बाकी के 3 सवाल थे बस ख़त्म, जो कि इम्पोर्टेंट सवाल थे वही हमने पिक किए हैं, बस 4 ही कमेंट। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, क्योंकि आज आपके 4 ही कमेंट थे, जिसमें से एक नव किशोर जी ने जो हमें काफ़ी अप्रिशिएट किया, आपके वीडियो काफ़ी सुंदर होते हैं। ऐसे ही सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद जो अप्रिशिएट करते हैं, मुझे प्यार और सम्मान देते हैं इतना, उसके लिए आपका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद।
और हो सकता है कि उसी की वजह से मैं बहुत जल्दी ठीक हो गया, वरना काफ़ी तबीयत मेरी जो है ख़राब हो चुकी थी बीच में। तो यहाँ पे जितने भी सवाल थे उनके सबके जवाब आपको मिल गए होंगे, और यही इंपॉर्टेंट सवाल थे, क्योंकि काफ़ी सारे सवाल ऐसे होते हैं जिनसे रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हैं, या उनके सवालों के जवाब मैंने कमेंट में ही उन्हें दे दिए हैं। और कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिनके हमने पहले वीडियो नहीं भी बनाए हैं, और मुझे लगता है कि उनके जवाब जो है वीडियो के माध्यम से देने चाहिए, ताकि आप सभी लोगों को उसके बारे में पता चले। तो उम्मीद है आप सब लोग समझ गए होंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा, तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक ही मेरी मेहनत का फल है। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। इंस्टाग्राम, फेसबुक पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, उन सब की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ पे क्लिक करके आप अपने सवाल वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हैं। तो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नया लेकर के, कुछ और इंटरेस्टिंग सवालों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।